हे गाइस, दिस इज अभिषेक अगेन फ्रॉम टेक फॉर यू पीपल। सो आप देख सकते हैं कि ये है हमारे पास सैमसंग गो माइक एंड आज हम इसका करने वाले हैं अनबॉक्सिंग एंड फर्स्ट ओवरव्यू। सो आप देख सकते हैं कि आपको फ्रंट की तरफ यहाँ पर लिखा हुआ मिलता है गो माइक बाय सैमसंग और यहाँ पर लिखा हुआ है परफेक्ट ऑफ स्काइप, फेसबुक, यूट्यूब, वीडियोज एंड मोर। सो चलिए आपको एक बार मैं इसकी प्राइस दिखा देता हूँ कि यहाँ पर प्राइस कितनी मिलती है आपको। सो पीछे की तरफ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको प्राइस कोटेड मिलती है 5610 इंडियन रुपीज़, बट इसको आप अमेजोन से 4400 में परचेज कर सकते हैं विदाउट एनी इश्यूज। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है क्वांटिटी 1, इंपोर्ट मंथ ईयर दिसंबर 2015, पैकिंग मंथ ईयर इज नवंबर 2015। सो ये 2016 का प्रोडक्ट नहीं है, यहाँ पर 2015 मैन्युफैक्चर्ड है। तो चलिए अब इसको ओपन कर लेते हैं एंड देखते हैं कि हमें बॉक्स के अंदर क्या कुछ कंटेंट्स मिलते हैं। तो चलिए इसे यहाँ पे ओपन कर लेते हैं जस्ट एंड चलिए अंदर देखते हैं क्या कुछ मिलता है हमको यहाँ पर। सो आपको फ्रंट में यहाँ पर मिलता है एक परचेज, यहाँ पर लिखा हुआ है कुछ इफ परचेज आउटसाइड द यूएस। सो यहाँ पर कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन वगैरह लिखी है आपको कि आप रजिस्टर कर सकते हैं ऑनलाइन अगर आपने कहीं बाहर से खरीदा है तो। देन आपको यहाँ पर मिलता है एक सैमसंग साउंड डेक। सो यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है सैमसंग साउंड डेक नॉइस कैंसलेशन सॉफ्टवेयर। सो ये सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या कुछ मिलते हैं। सो ज़्यादा कुछ नहीं मिलता आपको यहाँ पर। आपको सबसे पहले मिलता है हमारा माइक। सो आप देख सकते हैं काफ़ी कॉम्पैक्ट है, ये काफ़ी छोटा है। और यहाँ पर आपको मिलती है एक नॉर्मल यूएसबी टाइप केबल। तो इसको हम अभी देखेंगे। एंड फ्रेंड्स, आपको इन यूएसबी टाइप केबल के साथ में कुछ अटैचमेंट भी मिलती हैं। एंड आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर एक बोल्ट मिलता है, साथ में आपको थोड़ी अटैचमेंट मिलती है। सो अगर आप एक्स्ट्रा स्टैंड खरीदते हैं अपने माइक्रोफोन के लिए तो वो आपको यहाँ पर काम आएंगे ये दोनों चीज़ें। एंड फ्रेंड्स, जो अभी आप मेरी साउंड सुन रहे हैं वो यहाँ पर सोनी कॉलर माइक से आप सुन रहे हैं। एंड सो ऑल दिस रिकॉर्डिंग इज फ्रॉम द सोनी कॉलर माइक। एंड गाइज, आपको यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन बुकलेट मिलती है जिसके थ्रू आप इसमें से सारा कुछ रीड कर सकते हैं कि हाउ टू यूज दिस माइक एंड यहाँ पर क्या क्या ऑप्शन आपको कौन कौन से सेटिंग्स एंड मोड्स दिए गए हैं। सो नथिंग स्पेशल, आप यहाँ पर पढ़ना चाहते सब कुछ पढ़ सकते हैं। चलिए इन सबको एक बार साइड में रखते हैं एंड अपने मेन माइक की तरफ ध्यान देते हैं। सो ये है हमारा माइक। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं एक बार यहाँ से। सो आपको ये जो पैकेट मिलता है काफ़ी अच्छा मिलता है एंड कुशन टाइप का है, तो काफ़ी अच्छी यहाँ पर प्रोडक्शन मिल सकती है आपको। सो आप देख सकते हैं कि ये हमारा मेन माइक एंड यहाँ पर एक क्लिप दी हुई है सो जिसके थ्रू ये यहाँ पर अटैच रहता है। जस्ट इसको यहाँ से ऐसे प्रेस कीजिए एंड देन आपका माइक यहाँ से ऐसे बाहर आ जाएगा। सो इस टाइप का आपको माइक दिखता है यहाँ पर सैमसंग का। आप देख सकते हैं ये हमारा माइक है एंड यहाँ से जो आप ये क्लिप देख रहे हैं ये इसके थ्रू अटैच्ड है। सो ये किसी भी एंगल में आप इसको मूव कर सकते हैं लाइक दिस। सो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको यहाँ पर ऐसे मूवमेंट के उसमें। सो ये काफ़ी अच्छा है एंड आप देख सकते हैं कि ये 360 डिग्री में रोटेट हो सकता है ऐसे इजीली, जो कि काफ़ी अच्छी बात लगती है। एंड यहाँ पर आपको एक यूनिक मेटल बॉडी डिज़ाइन मिलता है और यहाँ पर आपको लिखा हुआ है सैमसंग ब्रांडिंग लिखी हुई है यहाँ पर आपको एक एलईडी मिलती है। एंड पीछे की तरफ आपको यहाँ पर मिलता है ब्लैक रंग का यहाँ पर एंड देन यहाँ पर पूरा सिल्वर कलर में है। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको मिलता है राइट साइड में 3.5 mm हेडफोन जैक। सो इसको आप अपने किसी भी DSLR के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं इजीली अगर आपके पास कोई ऑक्स केबल है। एंड देन आपको यहाँ नीचे के साइड मिलता है एक नॉर्मल USB टू USB टाइप केबल जो कि इस माइक्रोफोन को पावर ऑन करेगा। एंड बेसिकली दिस इज अ USB पोर्ट टाइप माइक। और लेफ्ट की तरफ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको 3 पैटर्न्स मिलते हैं। सो फर्स्ट पैटर्न जो है यहाँ पर वो कार्डियोइड मोड का मिलता है एंड सेकंड ऑप्शन जो मिलता है यहाँ पर -10 डेसिबल कार्डियोइड मोड मिलता है जिसके अंदर नॉइस रिडक्शन आपकी काफ़ी कम होगी। एंड देन आपको मिलता है बाई डायरेक्शनल मोड जिसके अंदर आपको सारा के सारा जितना भी आपका एनवायरनमेंट होगा वो सारे वॉइस यहाँ पे कैच करेगा ये माइक। तो चलिए अब आपको आने वाली वीडियो के अंदर मैं इस माइक के जितने भी सैम्पल्स हैं एंड ऑडियो सैम्पल्स वगैरह एंड सेटअप जो है वो आपको सारा दिखा देता हूँ एक बार। चलिए अब इस क्लिप के अंदर मैं आपको इस माइक्रोफोन को सेटअप करना सिखा देता हूँ कि यहाँ पर आपको कैसे सेटअप करना है इस माइक्रोफोन को। सो जस्ट आपको अपनी USB टाइप केबल लेनी है जो इस माइक्रोफोन के अंदर इंक्लूडेड थी। आफ्टर दैट आपको अपना माइक्रोफोन लेना है यहाँ पर एंड एज यू कैन सी फ्रॉम द क्लिप मैंने यहाँ पर माइक्रोफोन यहाँ पर ओपन कर लिया है। एंड आफ्टर दैट आपको कुछ नहीं करना, जस्ट आपको अपने USB केबल की जो फर्स्ट एंड है उसको अपने माइक्रोफोन के USB पोर्ट के अंदर कनेक्ट करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं इसको कनेक्ट कर रहा हूँ। तो इतना ही हार्ड नहीं है काम, बहुत ईजी है सेटअप इसका। आफ्टर दैट जो सेकंड एंड बचता है यहाँ पर इस USB टाइप केबल का उसको अपने लैपटॉप के अंदर आपको कनेक्ट करना है सो दैट आपका माइक पावर ऑन हो जाएगा ईजिली। आफ्टर दैट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि माइक्रोफोन सेटअप हो चुका है एंड यहाँ पर ग्रीन LED इंडिकेटर मिलता है आपको जो कि काफ़ी कूल लगता है एंड दिस इज हाउ इट लुक। फ्रेंड्स, अभी एक ऑडियो सैंपल रिकॉर्ड हो रहा है सैमसंग गो माइक के कार्डियोइड मोड से
एंड आप सुन सकते हैं कि यहाँ पर आपको ऑडियो क्वालिटी कैसे मिलती है। सो प्लीज़ मुझे कमेंट्स डाउन में बताइएगा कि आपको यहाँ पर क्वालिटी कैसे लग रही है। फ्रेंड्स, अभी एक ऑडियो सैम्पल रिकॉर्ड हो रहा है सैमसंग गो माइक के -10 डेसिबल कार्डियोइड मोड से। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको नॉइस रिडक्शन लेवल कैसे मिलते हैं। एंड इस वक्त मैं माइक्रोफोन से 6 इंचज़ अवे हूँ। सो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर क्वालिटी कैसे मिलती है। सो जस्ट टेल मी इन द कमेंट्स बॉक्स। सो फ्रेंड्स, अभी एक ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है सैमसंग गो माइक के बाई डायरेक्शनल मोड से। सो आप देख सकते हैं कि आसपास की सारी नॉइज़ पिकअप करता है एंड आपको यहाँ पर कैसे रिकॉर्डिंग मिलती है वॉइस की। इस वक्त मैं एक रूम में हूँ। सो ये सारी रिकॉर्डिंग एक रूम के अंदर हो रही है। सो दिस शुड गिव एन आइडिया अबाउट द वॉइसेस एंड द सेटिंग्स ऑफ दिस माइक्रोफोन। एक ऑडियो सैंपल रिकॉर्ड हो रहा है मेरे लैपटॉप के इंटरनल माइक्रोफोन से। सो आप सुन सकते हैं आपको यहाँ पर वॉइस की क्वालिटी कैसे मिलती है एंड आप मुझे कंपेयर करके बताइएगा कि आपको कंपैरेटिवली इस माइक से कैसे लगती है क्वालिटी। चलिए अब आपको मैं इस माइक्रोफोन के अंदर थोड़ा क्लिपिंग के बारे में समझा देता हूँ। सो आप देख सकते हैं कि इस वक्त मैंने अपने माउथ के बहुत क्लोज पकड़ा हुआ है इस माइक्रोफोन को। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रेड LED ब्लिंक होती है। सो इसका मतलब है कि वॉइस क्लिप हो रही है एंड वॉइस इज़ वे लाउडर देन इट्स नॉर्मल। सो फ्रेंड्स, ये था सैमसंग गो माइक का अनबॉक्सिंग एंड साउंड टेस्ट रिव्यू। सो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलती है इस माइक के अंदर एंड यू कैन बाय इट। सो इफ़ यू लाइक द वीडियो डू गिव्स अ थम्स अप एंड आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा। प्लीज़ सब्सक्राइब टू अवर चैनल एंड आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो।